कैसे हो आप? मैं हूँ आपकी मिस माओ। क्या आपने मुझे मिस किया? मैंने तो आपको बहुत मिस किया। लेकिन आज हम क्या नया सीखेंगे? बताओ बताओ मुझे। आज हम सीखेंगे और देखेंगे हमारे वुडन ट्रक के साथ शेप्स। तो चलो मेरे साथ। चलो आओ हम हमारे वुडन ट्रक को बुला लेते हैं। चलो आओ वुडन ट्रक। बहुत अच्छे। अब हमारे शेप्स को बुलाते हैं। ठीक है, आ जाओ। हमारे शेप्स भी अब आ चुके हैं। चलो हम इसे मैच करते हैं। ठीक है, Here we go. Oops, ये तो रॉन्ग हो गया। नहीं नहीं, ऐसे नहीं चलेगा। चलो अपनी करेक्ट जगह पे जाओ। Here we go. बहुत अच्छे। ये तो एक सर्कल है ना? बहुत अच्छे। चलो हम ट्राई करते हैं हमारा नेक्स्ट शेप। Here we go. ये तो फिर से रॉन्ग हो गया। अब हम देखते हैं इसको हम कैसे करेक्ट करें। ठीक है, चलो चलो तुम अपनी जगह पे जाओ। ये तो करेक्ट हो गया। ये कौन सा शेप है? ये है स्क्वायर, है ना? बहुत अच्छे। चलो हम ट्राई करते हैं हमारा थर्ड शेप। ठीक है, Here we go. ये तो फिर से गलत हो गया। अब मैं क्या करूं? सोचो सोचो जरा। हाँ, मैं शेप को बोलती हूँ वो अपनी जगह चली जाए, है ना? चलो चलो शेप, तुम अपनी जगह पे जाओ। ये तो एक ट्रायंगल है ना? बहुत अच्छे। चलो शेप, अब तुम तैयार हो जाओ। Here we go. ये तो फिर से गलत हो गया। अब हमें क्या करना होगा? अब मैं शेप को बोलूंगी कि वो करेक्ट जगह पे जाए। ठीक है, Here we go. ये तो एक स्टार है ना? बहुत अच्छे। चलो चलो शेप, जल्दी करो। तुम्हें भी अब अपनी जगह पर जाना है ना? Here we go. ये फिर गलत हो गया। अब मैं क्या करूं? तुम ही बताओ। क्या तुम इसे कर सकते हो? नहीं, ये तो हम दोनों को करना पड़ेगा, है ना? तो बोलो मेरे साथ शेप को अपनी जगह पे जाने के लिए, है ना? Here we go. ये तो एक ओवल शेप है ना? बहुत अच्छे। अब हमारे पास आखिरी शेप बचा है ना? तो चलो मेरे साथ। Here we go. ये तो करेक्ट हो गया। ये तो एक रेड ट्रायंगल है ना? बहुत अच्छे। हमने सारे शेप्स को उनकी जगह पर लगा दिए और हमारी वुडन ट्रक कंप्लीट हो गई। बाय बाय वुडन ट्रक। मजा आया ना? मुझे तो बहुत मजा आया। लेकिन अब हो गया है मेरे जाने का वक्त। मैं मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक करना मेरा इंतजार। बाय, सी यू सून। डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।